Good morning, dear student. Today we will start the new topic of mental ability, that is missing terms in figures. In these type of question, actually we will find out the values of numbers. Means we will receive the shape of any like a triangle, circle, और उसके अंदर हम लोगों को उनकी values है वो find out करनी पड़ेगी. और ये NTSC के फ्रंट ऑफ व्यू से दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. इसके ऊपर काफ़ी जो एग्जाम्पल्स है वो पुटअप होते हैं एग्ज़ाम में, तो ये काफ़ी अच्छा टॉपिक है. इससे आपके नंबर सिस्टम, आपकी सीरीज़ वाले सारे क्वेश्चंस है वो बड़े इजीली हो जाते हैं. दूसरा, हम लोगों ने जब स्टार्ट किया था NTSC का, उस टाइम में हम लोगों ने स्क्वेयर लर्न किए थे, तो आपको स्क्वेयर, क्यूब, ये सारे जो चीज़ें हैं, सारे जो फैक्ट है, वो फैक्ट आप बड़े इजीली इसमें यूज़ करेंगे एंड यू विल फाइंड योर आंसर. ओके, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट. That is a circle, here 36, 25, 27, 23, 30, 21, 33 and question mark. Option, we have the option 19th. B option is 22, C option is 32 and D option is 35. That is the question. How we will find out the question, answer of that question? See it, there is series 25, 27, 23 means there is not a increasing order series. Here two series are working. First one, I am using the other color, minus 2. Okay, then again minus 2, then again minus 2 means 19. See next series, that is 27 to 30, 32 to 33 and 33 to 36. Means in one series, that is minus 2 is detecting and second series प्लस 3 इज एडेड. मीन्स यहाँ पे दो सीरीज है, 25 वाली सीरीज माइनस 2 से लेस हो रही है और जो 27 वाली जो सीरीज है वो प्लस 3 से एड हो रहा है. इट मीन्स दैट इज द 19 इज योर राइट आंसर. नेक्स्ट, आई एम नॉट गुड इन ड्रॉइंग. That is question number 2, 63, 7, 2, 14, 30, 15, 9 and question mark. Option is A, 33, option B, 135, option C, 144 and option D, 65. See the question. In this question, okay,
in this question, 7 into 9, that is 63. 15th into 2, that is 30. 7 into 2, that is 14. Now, what will be the answer? 15th into 9, that will be 135. Means B is my right answer. Next. I am taking the maximum possibilities of questions कि किस किस टाइप के क्वेश्चंस हैं वो हमारे एग्जामिनेशंस के अंदर आते हैं. 11, 12, 13th, 14th, 15th, 16th, 2, 3, 4, 39, 57 question mark. Option A 87, option B 75, option C 85, option D 77. अब क्या करना है इसमें? इसमें हमें क्या करना पड़ेगा कि आपको या तो इस तरह से मींस ये दोनों से ये बना, या हमें इन सब से इन तीनों को मिला के ये बना, इनसे हमें आइडिया निकालना पड़ेगा. अब इसमें अपन ये करते हैं, जैसे ये 39 बना, अब इनको अपन एडिट करेंगे तो ये 25, 27 बन रहा है. मींस दैट इज नॉट फिजिबल. और क्या पॉसिबिलिटीज है? यस, आई गोट द आंसर. इसके अंदर क्या होगा? 14th into 2, that is 28, and 28 plus 11, that is 39. I am again repeating the thing. 14th into 2, 28, 28 plus upper side of letter, that is 11, 28 plus 11, that is 39. Again, 15 into 3, that is 45. 45 plus 12, that is 57. Now, 16 into 4, 64. 64 plus 13, that is 77. Means 77 will be your answer. Next question. Thirty-one, thirty-six, sixty-four, one forty-four, twenty-five, nine, thirty-eight, one sixty-nine, three twenty-four, sixteenth, thirty-six. Question mark 361, 576, 64. Option A 115, option B 82, option C 135, option D 57. See the question very carefully. That is most easiest question if you know about the square. आपको मैंने पहले ही बताया था before the starting the during the starting of the lecture. मैंने ये बोला था कि इस type के questions में उन students को काफी convenient होगा जिन students को square बहुत अच्छे से आता है.
अब देखो हुआ क्या है, कुछ नहीं है इसमें, ये आपका 8 का स्क्वायर है, ये आपका 5 का स्क्वायर है, ये आपका 6 का स्क्वायर है, ये आपका 12 का स्क्वायर है, ठीक है। इनका सम अप करेंगे, सम अप करेंगे तो अपना 6 प्लस 8 14, 14 प्लस 5 दैट इज 19, 19 प्लस 12 दैट इज 31, ओके। 13 का स्क्वायर है, 4 का स्क्वायर है, 18th का स्क्वायर है एंड 3 का स्क्वायर है, ऐड करेंगे इनको 38 आएगा। व्हाट विल द नेक्स्ट आंसर, ये आपका 19th का स्क्वायर है, ये आपका 576 दैट इज 24 का स्क्वायर है, उसके बाद में आपका ये 8 का स्क्वायर है, ये आपका 6 का स्क्वायर है। इनको अपन सम अप करेंगे, सम अप करेंगे तो इनका जो आंसर है वो आ जाएगा दैट इज 14th, 14th प्लस 24 दैट इज 8, 38, 38 प्लस 19 57, मीन्स 57 विल बी योर आंसर। मीन्स इस टाइप के क्वेश्चन, ये ऐसा, इसकी प्रोबेबिलिटीज क्या है, आपको स्क्वायर मिला हुआ है, यहाँ पे क्यूब रूट भी मिल सकता है, आपको क्यूब भी मिल सकता है, मींस इसमें ये भी हो सकता है कि स्क्वायर माइनस वन डिजिट या क्यूब माइनस वन डिजिट या कोई मल्टीप्लिकेशन किया हो या कोई डिवीजन किया हो, मींस ऐसी पॉसिबिलिटीज है वो क्वेश्चन में बन सकती है, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्राइंगल है 5, 3, 4, 19, 7, 5 क्वेश्चन मार्क, 6 6, 4, 29। चले आप करें इसको, फर्स्ट ऑफ ऑल ऑप्शन इज ए 25, बी ऑप्शन इज ए 37, सी ऑप्शन 41 एंड डी ऑप्शन 47। ट्राई टू सॉल्व इट। नेक्स्ट सिंपल सा है, 5 × 3 That is 15th, 15th plus 4, 19th, I already told you कि हमें क्या करना है, इन तीनों नंबर से ये मिड वाला जो नंबर है वो आइडेंटिफाइड करना है। अगर ऐसा हो जाता है, ये अपने लिए क्ल्यूज होते हैं, जिनके अंदर अपने क्वेश्चन मार्क गिवन नहीं होता वो अपने लिए क्ल्यूज होते हैं, उनके अकॉर्डिंग ही जो अपना क्वेश्चन, जो अपना आंसर है वो फाइंड आउट होगा। जैसे इसके अंदर 6 × 4 24 प्लस 5 दैट इज 29, अगेन 7 × 5 35, 35 प्लस 6 दैट इज 41, मीन्स 41 विल बी योर आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं अपन, फाइव सेवन नाइन 12, 75, 12, 35, 20 and 14, अगेन क्वेश्चन मार्क 45, 65, 9, 50। ऑप्शन इज 7, ऑप्शन बी 9, ऑप्शन सी 13th, ऑप्शन डी 15th। ये हमें फाइंड आउट करना है। अब अपन देखेंगे कि ऐड करके देख लेते हैं इनको, 9 + 4 = 13, 13 + 7 20, 20 + 5 दैट इज 25, एडिशन आ रहा है इनका,
उसके बाद में 95 प्लस 14th दैट इज 109 प्लस 135 दैट इज 144. इनका सम अप करेंगे 115 प्लस 9 टू 4 प्लस 45 169. ठीक है, मींस क्या हुआ, वही सेम सिचुएशन. 25 इसका अगर अपन अंडर रूट करेंगे 5 आ गया, 144 का अंडर रूट करेंगे 12 आ गया, 169 का अंडर रूट फाइंड आउट करेंगे दैट विल बी 13. इट मींस कि इस तरह से अपना क्वेश्चंस है वो आएगा. अब मैं आपको एक ओवरऑल इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग टू दैट कि हमें क्या करना है इस टॉपिक के अंदर, जो भी आपकी 1, 2, 3 शेप जो आपको मिल रही है, जहां क्वेश्चन मार्क गिवन नहीं है, इट मींस दैट इज द हिंट, हमें उनको सोल्व करना है. जहां क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है उसके इक्विवेलेंट जो अपने फिगर्स गिवन है, उन फिगर्स की हमें कैलकुलेशन फाइंड आउट करनी है. आफ्टर ऑल वी विल फाइंड आउट द आंसर. दूसरा, आई होप आप लोग अपने घर में सेफ होंगे, सुरक्षित होंगे, क्योंकि आपको पता है कि कोरोना वायरस की वजह से पूरी कंट्री है वो लॉकडाउन चल रही है. तो मेरी आप लोगों से यही गुजारिश है कि आप लोग सब अपनी घर पे बहुत अच्छे से स्टडीज़ कीजिए, क्योंकि अपने यहाँ प्रिंस का जो यूट्यूब चैनल है वो PCP का और RBSE CBSE स्कूल्स के लिए भी अपना चल रहा है, तो वहाँ पे अपनी जो वीडियो लेक्चर्स है वो भी काफ़ी अवेलेबल है. तो आप अपनी स्टडी को कंटिन्यूसली रखें, और आपको जो भी एक्सरसाइज गिवन है चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट में हो, उन सब्जेक्ट की आप अच्छे से कॉपी बना लीजिए और उनका सेल्फ एनालिसिस कीजिए. आई होप कि अगर आप लोगों ने ये ऐसा फॉर्मूला अप्लाई किया, क्योंकि आपको अच्छे से पता है कि NTSC एग्जाम की प्रिपरेशन, जो भी स्टूडेंट है वो प्री फाउंडेशन की प्रिपरेशन करता है, उसका मेन मकसद यही होता है कि उसको NTSC का एग्जाम क्लियर करना है, चाहे वो 8th क्लास का स्टूडेंट हो, चाहे 9th क्लास का स्टूडेंट हो, चाहे 10th क्लास का स्टूडेंट हो. तो 8th वाले के पास लंबा टाइम ड्यूरेशन होता है, तो वो अपनी जो मेंटल एबिलिटी है, क्योंकि आपको मैंने पहले भी बताया था कि सिलेक्शन है वो मेंटल एबिलिटी दिलाएगी, और बाकी की सारे सब्जेक्ट का वेटेज तो अपने को अच्छे से ही पता है, लेकिन मेंटल एबिलिटी अकेले का 100 मार्क्स का पेपर होता है और उसके अकॉर्डिंग ही हमारा सिलेक्शन है वो होगा. तो मैं ये चाहता हूं कि आपके पास सीट्स अवेलेबल है, और उस सीट्स को आप जितने भी क्वेश्चंस है, जब आप घर से आएंगे उस टाइम में अपनी जो क्लासेस, प्रॉब्लम काउंटर की जो क्लासेस होगी, उस पे सिर्फ और सिर्फ अपना जो डिस्कशन है वो प्रॉब्लम्स पे होगा. अपन वन बाय वन जो टॉपिक्स को लेके और उन टॉपिक्स का प्रॉब्लम काउंटर अरेंज कर लेंगे इन क्लास में, और बाकी सारी प्रॉब्लम अपन शॉर्ट आउट कर लेंगे. तो उससे क्या होगा कि ये जो, क्योंकि आपको पता है कि कोई भी अगर मान लो कुछ भी होता है वर्ल्ड में, उसके सारे एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज भी है. तो एडवांटेज अपने लिए ये है कि अपने को ये जो टाइम मिला हुआ है वो एक तरह से गोल्डन टाइम मिला हुआ है, और इस गोल्डन टाइम के अकॉर्डिंग अगर आप लोगों ने इसको यूटिलाइज कर लिया, तो आप ये मान के चले कि आप एक बहुत अच्छा अचीवमेंट है वो हासिल करेंगे. और आई होप यू आर सेफ, और विश यू ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्जाम्स, फॉर ऑल योर एक्टिविटीज, और आप अच्छी अच्छी क्रिएटिविटीज कीजिए, जिससे आपको एक अच्छा, आपको जब लगे, जब आप इन फ्यूचर जब आप बात करो, नहीं यार लॉकडाउन का टाइम था उसमें हम लोगों का स्टडी बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होती, हम हमारी तरफ से पूरा प्रयास कर रहे हैं कि आपकी स्टडी है वो बहुत अच्छे से चले. थैंक यू सो मच, लाइक इट, शेयर इट.